अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे। आज एक नई वीडियो और एक नए मौजू के साथ मैं आपके सामने। सबसे पहले आप तमाम दोस्तों को बहुत बहुत ईद मुबारक हो। और नए आने वाले चैनल पर मेरे तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि वो मेरा चैनल जो है वो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के निशान पे वो भी क्लिक करें ताकि मेरी तमाम आने वाली मालूमाती वीडियो उन तक पहुँच सके। आज का मेरा मौजू है, जो दोस्त सवाल कर रहे हैं कमेंट्स में कि अपने बर्ड से 3 क्लच कैसे ले सकते हैं। आज मैं उनको बताता हूं कि आप अगर अपने अपने बर्ड से 3 क्लच लेने हैं तो उसका तरीक़ाकार क्या होता है। तो आम तौर पर अमूमन आप देखते हैं कि जो आपने घर में बर्ड्स रखे होते हैं तो कई दोस्तों के पास 1 क्लच आता है और कई दोस्तों के पास 2 क्लच। अमूमन 2 क्लच नॉर्मली जो है ना आ जाते हैं अपने जो आपने अपने घर में बर्ड्स वगैरह तोते वगैरह रखे होते हैं, इनसे आप 2 क्लच जो है वो अमूमन जो है ना वो तकरीबन रूटीन बन जाती है। अगर पहली दफ़ा ना करें, एक दफ़ा पहली दफ़ा ब्रीड कर रहे हैं परिंदे आपके और वो पहली दफ़ा 1 क्लच दे रहे हैं, तो अगले साल या उससे अगले साल फिर उनकी रूटीन बन जाती है कि वो आस्ता आस्ता जो है वो सेकंड क्लच देते हैं। सेकंड क्लच में भी वही वही पेयर देते हैं जिस फर्स्ट क्लच में अगर आप उनके चिक्स उठा लेते हैं, तकरीबन 15-20 दिन के उनके नीचे से चिक्स उठा लें तो फिर वो सेकंड क्लच देते हैं। लेकिन कई दोस्त ऐसे हैं कि वो फर्स्ट क्लच में जो है, या उनको पता नहीं होता, मालूमात नहीं है इतनी, या वो फर्स्ट क्लच में जो है वो उनके बच्चे यानी कि वो नहीं उठाते, उनके नीचे ही वो पलवाते हैं, तो फिर वो इस तरह के पेयर जो है वो सेकंड क्लच भी नहीं देते। तो आप जो जैसे ही आपका फर्स्ट क्लच आए तो आप अपने बच्चे जो है चिक्स निकली हुए होते हैं आप उनको उठा लें। तकरीबन वो 10-15-20 जितने दिन आसानी से आप उनको फीड करा सकते हैं आप उनको वो उठा लें, तो उसमें आपका सेकंड क्लच आ जाएगा। अब आते हैं थर्ड क्लच की तरफ कि तीसरा क्लच आप अपने बर्ड से वो किस तरह ले सकते हैं। तो जिस तरह आप पहले क्लच में करते हैं कि उनके बच्चे उठा लेते हैं, जल्दी उठा लेते हैं, इसी तरह आपने कुछ ऐसे पेयर कर लें, यानी कि फोस्टर पेयर आप उनको कहते हैं। अगर आप अपने पास फोस्टर पेयर रख सकते हैं, रिंग नेक के रख लें, ग्रीन रिंग नेक के होते हैं फोस्टर, उनके नीचे यानी कि आपने अंडे शिफ्ट करने हैं। जैसे मिसाल के तौर पर ये मेरे एक पेयर के 5 अंडे पड़े हुए हैं, मैंने पोस्टर पे लगाए हुए हैं, तो जैसे ये अंडे इनके कंप्लीट होंगे मैं देखूंगा इनके एग्स कंप्लीट हो गए हैं, तो 5 आ गए अंडे या 6 या 4 जितनी एवरेज है फीमेल की वो आ गए, तो मैं उठा के जो है ना ये पोस्टर पेयर के नीचे रख दूंगा, रिंग नेक के नीचे रख दूंगा। तो और इस तरह वो उसके फोस्टर पेयर के नीचे इनके जो है वो अंडे से बच्चे निकलेंगे, वो वही पाल लेंगे। और इसी तरह ये यानी कि ये फीमेल जल्दी फारग हो जाएगी, नहीं तो फिर इसको 28 दिन अंडों पे बैठना है और फिर 10-15 दिन बच्चों को पालना है, फिर आप उसको उठाते हैं, इसमें काफ़ी टाइम लग जाता है और उनकी एनर्जी भी काफ़ी जो है ना, क्योंकि बच्चों को वेस्ट उससे पहले अंडों पे बैठी रहती हैं फीमेलें, तो उसमें ये ज़्यादातर बाग से बाहर नहीं आती, थोड़ी देर आती हैं, थोड़ा सा खाना खा के फिर यानी कि कुड़क टाइप हो जाती हैं, तो उसमें वो ज़्यादातर बॉक्स में और हिलना जुलना भी नहीं होता, इस वजह से फीमेलें जो है वो कमज़ोर हो जाती हैं कुछ। उसके बाद फिर जब इनके चिक्स निकलते हैं तो ये अपने से ज़्यादा बच्चों को फीड कराती हैं कि बच्चों को जो है ना ज़्यादा से ज़्यादा खाना खिलाएं, तो उसमें फीमेलें जो है वो उनकी एनर्जी ख़त्म हो जाती है, कमज़ोर हो जाती हैं, जिसकी वजह से फिर वो अगले क्लच की तरफ जो है फिर वो उनका वो रिजल्ट नहीं रहता, या फिर वो स्टेमिना इनका नहीं रहता। तो इसका 3 अगर आपने क्लच लेने हैं तो उसका बेहतरीन तरीका यही होता है कि जैसे ही आपकी मेरे पास अभी एक पेयर है जो वो ऊपर लगा हुआ है, ऊपर वाले केज में, वो फीमेल जो है वो बच्चों को फीड नहीं कराती थी शुरू से, फिर मैंने उस पर इतना तजर्बा भी नहीं किया भाई ये कराए। वो मैं क्या करता हूँ कि उसके अंडे जैसे ही वो अंडे देती है तो मैं उसके अंडे जो है ना वो सेम डेट के जो औरों पैरों के नीचे अंडे होते हैं तो मैं 2-2 अंडे उसके नीचे और रख देता हूँ, क्योंकि 4 या 5 आए तो 6 अंडे तक भी आराम से किसी फीमेल के नीचे रखें तो इशू कोई नहीं होता। 6 अंडे तक 7 भी आ जाते हैं, 6 तक तो कोई इशू नहीं होता नॉर्मली, मतलब कई फीमेलें 6 एग्स भी आ जाते हैं, 4-5-6 एवरेज भी होती है। तो मैं उस पेयर के एग्स जो है वो उठा के दूसरे पेयर के नीचे 2-2 अंडे करके रख देता हूँ और फिर वो पेयर जल्दी फ्री हो जाता है, तो फिर वो मेरे पास वो पेयर जो है वो 3 क्लच तक भी मैं उससे 8 साल तकरीबन लेता हूँ 3 क्लच, क्योंकि उससे मैं बच्चे नहीं पलवाता, मैं सिर्फ उससे अंडे लेता हूँ। तो
उसका तरीका यही होता है कि आप जैसे ही अंडे आपके मुकम्मल हो जाएं पेयर के, तो आप उसके अंडे उठा लें और दूसरे फोस्टर पेयर के नीचे, या आपके पास और रॉ पेयर हैं तो उनके नीचे एक एक दो दो अंडे जिस तरह। लेकिन फिर उसमें आपने अंडे की डेट नोट करनी होती है कि जिन पेयरों के एग्स उस पेयर के साथ आए होते हैं, उन सेम डेट में आए होते हैं, तो फिर आप उनके अंडे दूसरे अंडों के साथ शिफ्ट कर दें, ताकि जैसे इन दोनों पेयरों के बच्चों की निकलने की डेट सेम हो, तो उसमें फिर ये आसानी होती है कि वो बच्चे छोटे बड़े नहीं होते, साइज़ में बराबर होते हैं, तो फिर वो बच्चे आसानी से निकल आते हैं और पल भी जाते हैं। तो इस तरह ये आसान तरीका है कि आपने अगर अपने बर्ड से 3 क्लच लेने हैं, तो फिर आपने यही तरीका इस्तेमाल करना है कि आप फोस्टर पेयर लगाएं, या उसके अपने बर्ड से अपने फीमेल के अंडे जो हैं वो किसी दूसरे के नीचे ट्रांसफ़र कर दें, उससे बच्चे ना पलवाएं, तो आपके 3 क्लच आ जाएंगे। अगर आप ये चाहते हैं कि आप उसके नीचे बच्चे भी पलवाएं, अंडे वो 28 दिन अंडों पे भी बैठे, और फिर उसके नीचे 10-15 दिन, 2 हफ्ते, 3 हफ्ते उसके नीचे आप बच्चे भी पलवा के 3 क्लच लें, तो फिर ये बहुत मुश्किल है। 3 क्लच इस तरह जो है फिर वो फीमेलें जो नहीं देती। अमूमन अगर इस तरह आप उठा लेंगे अंडे जल्दी, तो फिर आपके पास आप खुद देखेंगे कि आपके पास वो फिर जो है वो 3 क्लच तक जो है वो अंडे आ सकते हैं आपके पास। वैसे आप नॉर्मली तौर पर अपने घरों में जो आपने बर्ड्स रखे होते हैं, क्योंकि ये सबसे पहले तो हमारा शौक़ होता है, तो आपने ये शौकीय तौर पे जो रखे होते हैं, तो कोशिश किया करें कि आप 2 क्लच फीमेल जो दे रही है ना, तो फिर वो आप इजीली उससे आप 2 क्लच ही लें, तो ये बेहतर होता है कि उसमें फिर, क्योंकि बार बार अंडे देने फीमेल जो है फिर वो आस्ता आस्ता फिर वो कमज़ोर होना शुरू हो जाती है। फिर कुछ ऐसे बाद देखेंगे कि उनमें कोई ना कोई फॉल्ट आ जाएगा, कभी देखेंगे कि वो अपने अंडे खुद खाना शुरू कर देगी, या इस तरह के अंडे तोड़ देगी। ये इस तरह के मसाइल भी, अगर आप बहुत ज़्यादा ब्रीड लेते हैं, तो इस तरह के मसाइल भी जो है ना वो फीमेल्स के अंदर मैंने देखे हैं कि इस तरह के मसले आने भी शुरू हो जाते हैं, कि यानी 3 क्लास तो आप ले लेते हैं, लेकिन फिर उसमें फीमेलें जो है वो उन पे काफ़ी असर पड़ता है, वो कमज़ोर पड़ जाती हैं, फिर आप उनसे जो है वो उतने मज़े की ब्रीड नहीं ले सकते। इसलिए आपने जो घर में बर्ड्स रखे हुए हैं, तो आप कोशिश करें कि उनको अच्छी फीड दें, अच्छी डाइट दें, मिक्स सब्ज़ी, मिक्स दाना, अंडा डबर रोटी, वो जो बाकी चीज़ें मैंने आपको सॉफ्ट फूड में बताई हैं वो आप इनको दें, तो आपके पास माशाल्लाह से 2 क्लच भी जो हैं वो निकल आएँ एक पेयर के। अच्छा आ जाए 3-3 बच्चे निकलें, 2-3-4 एवरेज से 2 क्लच में निकलें, 4-5-6 आपके पास एवरेज हो एक पेयर की, तो बड़ी ज़बरदस्त ये साल की एवरेज होती है एक पेयर की। अमूमन तो माशाल्लाह कई बर्ड्स होते हैं, कई परिंदे होते हैं हमारे, वो 8/8 या 9 अंडे 10 दिए हैं तो वो सारे बच्चे भी निकालते हैं, लेकिन कई पेयर होते हैं जिनके 2-3 बच्चे फिर निकलते हैं, फिर वो सारे साल की एवरेज निकाल के आप लाएँ, तो फिर आपके पूरे साल की एवरेज जितनी निकलती है 3 फी पेयर, 3 चिक्स, या ये भी बड़ी ज़बरदस्त एवरेज होती है। तो दोस्तों ये था तरीका, आपको जो है ना वो 3 क्लच लेने का। आप ले सकते हैं इस तरह 3 क्लच। मैं लेता हूँ, जो फीमेल अपने चिक्स को फीड नहीं करा रही थी, तो फिर मैंने उसको सिखाया भी नहीं है फीड कराना, फिर मैंने उसको इसी पे लगा, मैं चलो एक पेयर मैं रख लेता हूँ। सारे पेयरों से मैं नहीं करता, एक पेयर ही है जिससे मैं पहले 2 पेयर थे, फिर उसमें से मैंने एक पेयर कर दिया कि एक पेयर को जो है ना फिर वो मैंने ये उसी पे 3 क्लच पे लगा दिए, क्योंकि एक पेयर पे फिर मैंने देखा कि वो 3 क्लच में लेता, तो अगले साल उसने क्या किया कि उसने अपने अंडे तोड़ना शुरू कर दिया, उस वजह से फिर मैंने वो ख़त्म कर दिया। अब एक ही पेयर है, जैसे उसके अंडे कंप्लीट होते हैं तो फिर मैं उठा के दूसरे शिफ्ट कर देता हूँ, और बेहतरीन तरीका यही है कि आप 2 क्लच ही लें। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो। अगली वीडियो में नए मौजू के साथ फिर मिलते हैं। आप सब दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया।